ओ। हाँ भाईजान। हाँ बीबी। जी कैसे करा फोन? बीबी मैंने यूँ फोन करा है कि ये बहनोई साहब कहाँ हैं। बहनोई साहब हैंगी गे रही हैं अब तो नहीं परे रो रहे बैठ। हैं बीबी, जैसे इनकी अम्मी खत्म हुई है, अम्मी को याद करके ज्यादा रो रहे थे, अब तो नहीं रो रहे हैं। ना अब तो नहीं रो रहा है। मैंने तुम्हें पता मैंने ड्रामा मचा रखा। अच्छा। अरे और वो जो तुम्हारे वो मैं पकड़ी नहीं गई थी, मन का अच्छा इनके दिल पे चढ़ जाऊंगी। अरे हाँ मैं हाँ। अरे मैं तो इतना रोई और बीच बीच गई, कभी इधर चरपाई के नीचे को गिर जाऊं, कभी बेहोश हो जाऊं। अरे तो यूं कह रहे हैं सबसे कि मेरी बीवी सही है, चाहे जैसी है मेरी बीवी सही है। देखो मेरी माँ के लिए कितना रो रही। और जब भी वो खाने को कहा मैं यूं कहती हूँ मेरे मुंह में को नहीं चलने का, और किचन में जाके चुकरार खा लो। अरे सही कर रखा बीबी मेरी बात। हाँ तुमने क्यों करा था? अरे बीबी मैंने यूँ फोन करा था तुझे, तुझे पता है कि पूरा घर अभी गर्मी में मर रहा था। हाँ तो मैं बीबी वो किस्तों पे इन्वर्टर ले आया था। हाँ। अरे मेरी बहन, मुझे 5,000 रुपए की जरूरत पड़ रही है, वो आय किस्तों हाय वाला का कैसे फोन आ रहा टाइम है। पे कह रहा रुको करूं इंतजाम। यार हैं तुम्हारे बहनोई। अब मैं रोऊंगी तुम्हारे सामने तो हाँ तुम बीबी यूं ही तकड़ा कह ड्रामा जाइयो। कर, तो तकड़ा ड्रामा कर जल्दी। आ, अरे भाईजान मुझे अरे मेरी सास बहन चुप याद तो आ हो जा रही रही। बीबी, मेरी बात तो सुन। अरे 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 वो है भाईजान है। ओ, आ, क्या दिक्कत है? लाओ आ, बहनों हिसाब से मेरी बात करवाओ। कहाँ से आते हैं? मेरी सास चली गई। अरे चुप हो जा, बस चुप हो जा। हेलो। जी सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई। बहनों तो साहब ये सास से बहुत मोहब्बत कर रहे थे हाँ ना, हाँ मुझे भाई, पता हक है अदा सच कर दिया आलम भाई हो इसने। रहा मैं मेरी तो बहन। ऐसे ही समझा ऐसे, लेकिन इसने तो भाई हद कर दिया, इसके लाए में खाना तक नहीं खा रही है। हाँ वो रो रो के एक ही बात बताई जा रही, जो कह रही है कि मेरी सास रात ख्वाब में आई थी, जो कह रही थी कि जब मैं तुझसे कह के गई थी कि 5,000 रुपए का सूट ला के पहनना, तो तूने अब तक पहना क्यों नहीं। अच्छा। हाँ वो इस बात को याद कर करके रो रही है, अपनी सास के बारे में बहुत याद कर रही है, अबे उन्हें तो बहुत मुझसे तो इतने परेशान है। जिक्र नहीं करा यार। अरे बस चुप। एक काम करो, मैं जी तुम्हारे फोन में पैसे डाल रहा हूँ पेटीएम पे, तुम दे देना इसके ला के पैसे। चलिए बहनों साहब ठीक है आप हाँ। मेरे नंबर पर डाल दो। हाँ मैं तुम्हारे नंबर पे डाल रहा हूँ। देखो मतलब मेरी बात है, कहा के सूट ला के तो बता नहीं रही है बिल्कुल भी। अरे देखो मैं कैसे पहन लूं, मेरी सास चली गई, मैं कैसे पहन लूं भाईजान? मैं नहीं मेरे साथ पहनने मेरी बात करवा दो भाई। हाँ बहन। अरे मैं नहीं पहनने की हूँ, क्या पाँच अरे का हो मेरी या बहन 10 का पहननी हो। हो, बहनों ने पैसे डाल दिए हैं। पैसे डाल दिया। हाँ। हाँ सुनो। हाँ हाँ बीबी। जाओ जाके किस्त भर दो। किस्त भरते नहीं बहनों साहब ने नहीं। अरे गए करे को उठाऊं काम।